हेलो। हाँ जी, तो स्टूडेंट्स सबसे पहले तो ये चीज़ है कि हमारा जो पहले हम यूज़ करते थे मैनुअल टाइपराइटर्स, आपने देखा भी होगा पुराने स्कूल्स में या पुराने ऑफिसेज में अभी तक कई जगह पे अभी टाइपराइटर्स यूज़ भी होते हैं। तो पहले क्या होता था कि जो मैनुअल टाइपराइटर्स थे, जैसे कीबोर्ड है वैसा उसी तरीके का कुछ फॉर्मेट होता था, बट बिल्कुल सेम ऐसा नहीं होता था। ठीक है। उसके बाद टाइपराइटर्स जो है वो कंप्यूटर से रिप्लेस हो गए। ठीक है। उसके बाद अब कंप्यूटर टाइपराइटर का सिर्फ मेन एक ही फंक्शन होता था कि बस टाइप करना और उसका एक प्रिंट आउट निकाल देना। पर कंप्यूटर में तो हम और भी कितनी सारी चीज़ें मतलब ऐड ऑन कर सकते हैं। जैसे अगर हम टाइपिंग कर रहे हैं तो हम उसमें कोई इमेज भी डाल सकते हैं, पर टाइपराइटर में ऐसा कुछ नहीं है। हम सिर्फ सिंपली सिर्फ टाइप कर सकते हैं, उसके अलावा उसमें और कोई फंक्शन नहीं है। हाँ, टाइप किया, उसका जो फॉर्मेट है वो हमने प्रिंट आउट किया, प्रिंट आउट करके हमने फैक्स कर दिया या जिसको देना है उसको दे दिया, बस दैट्स ऑल। तो उसके बाद अब हमारे कंप्यूटर्स में क्या क्या यूज़ होता है कि पहले तो आता है वर्ड प्रोसेसिंग। ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग में क्या क्या यूज़ होता है, यहाँ से आप देखो लिखा हुआ है यहाँ पे, word processing is used for computer software to enter, edit, format, store, retrieve and print the document. The document can be letter, notice, report, business correspondence, etc. कि हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं आप कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के थ्रू, कि हम उसको एंटर कर सकते हैं, मतलब टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है। फिर उसमें हम एडिट भी कर सकते हैं। ठीक है। फिर उसमें हम स्टोर भी कर सकते हैं। ठीक है। उसको किसी जगह पे मतलब सेव करके रख सकते हैं, जबकि टाइपराइटर में हम बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते। अगर हमने लिख दिया तो हमें उसका प्रिंट आउट निकालना ही पड़ेगा, हम उसको कहीं पे सेव करके नहीं रख सकते। ठीक है। उसके बाद रिट्रीव, अगर हमें कभी भी चाहिए हम वहाँ से निकाल सकते हैं, जबकि टाइपराइटर कुछ ऐसा दिखता है। ये देखो, इसकी डायग्राम है यहाँ पे टाइपराइटर की। तो देखो इसमें सिर्फ सिंपली क्या है कि एक मशीन है, मशीन में आप जब टाइप करोगे तो उधर से ऊपर से जो है वो उसका प्रिंट निकलता जाएगा। आपको इसमें और कोई चीज़ दिख रही है कि जिसमें हम अपना सेव करके रख सकें, या जो हमें अभी ज़रूरत नहीं है उसको बाद में रिट्रीव कर सकें? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सिंपली टाइप करो और निकालो। पर वर्ड प्रोसेसिंग में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हाँ टाइपराइटर से काफ़ी ऊपर हैं। ठीक है। अब उसके टाइपराइटर्स के और थोड़े से लिमिटेशंस देखते हैं। इन केस ऑफ एनी टाइपिंग एरर द होल शीट इज़ रिक्वायर्ड टू बी टाइप्ड अगेन। अगर कोई भी एरर आ जाता है, कोई भी हमने जैसे हमने कोई नाम ही लिखना था तो हमने उसमें नाम में क्या कर दी, थोड़ी सी गलती कर दी। अब हमने गलती कर दी तो हमें फिर से वो पूरा पेज जो है फिर से लिखना पड़ेगा। टू सेंड सेम लेटर टू टू और मोर पर्सनस विद डिफरेंट एड्रेस रिक्वायर मल्टीपल टाइपिंग एफर्ट्स। अब जैसे एक व्हाट्सएप मैसेज है। ठीक है। व्हाट्सएप मैसेज है, अगर मैंने एक बारी मैसेज टाइप किया तो मैं वो सारे लोगों को भेज सकती हूँ एक ही साथ। क्यों? क्योंकि सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर के थ्रू मैं भेज सकती हूँ। पर क्या टाइपराइटर में ऐसा हो सकता है? अगर मैं आपको बोलूँ कि मैंने कॉपी में लिखा है, ठीक है, मैंने व्हाट्सएप पे नहीं लिखा, मैंने नोट्स जो हैं वो कॉपी में लिखे हैं, तो अगर जब मैंने कॉपी में लिखा हुआ है तो ये कैसा हो सकता है कि मैं एक ही साथ साथ सबको कॉपी दे दूँ? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं एक ही टाइम पे क्या होगा, एक ही बच्चे को जो है वो कॉपी दे सकती हूँ। पहले वो उतारेगा, फिर जब वो उतार लेगा फिर हम दूसरे बच्चे को कॉपी जो है वो पहुँचाएंगे। ठीक है। टाइपराइटर डज नॉट हैव ऑल द रिक्वायर्ड सिम्बल्स एंड कैरेक्टर्स। क्या टाइपराइटर में सब सिम्बल्स और कैरेक्टर्स जो है वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमारे जो कंप्यूटर कीबोर्ड है उसमें कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स भी हैं और उससे काम भी जो है वो हमारा थोड़ा सा आसान हो जाता है। इट इज़ नॉट पॉसिबल टू प्रोड्यूस अ डॉक्यूमेंट इन डिज़ायर्ड फॉर्मेट। हम डिज़ायर्ड फॉर्मेट, अब हम फॉर्मेट देखेंगे जब हम टाइपिंग करेंगे प्रैक्टिकली, जब हम स्कूल में टाइपिंग करना सीखेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉर्मेट्स होते हैं टाइपिंग के। जैसे
साइज़ को छोटा बड़ा करना, उसके जो फ़ॉन्ट है, मतलब कोई कर्सिव राइटिंग में लिखना चाहता है, कोई सिंपल हैंड राइटिंग में लिखना चाहता है, कोई बोल्ड में लिखना चाहता है, मतलब मोटा मोटा लिखना चाहता है, कोई बोल्ड पे नहीं लिखना चाहता है, कोई इटैलिक्स में लिखना चाहता है, कोई किसी चीज़ पे अंडरलाइन करना चाहता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये हमारे टाइपराइटर में जो है वो पॉसिबल नहीं है। ये सिर्फ कंप्यूटर कीबोर्ड से ही जो है वो पॉसिबल है, या कंप्यूटर का जो सॉफ्टवेयर है वर्ड प्रोसेसिंग, उसी के थ्रू ये पॉसिबल है।